तीसरा वाला पाँव लगा बोल रहा हूँ। ध्यान दो। और क्या कर रही है? उठा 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 उठा। और गियर तो निकाल। क्या हुआ तेरे को? क्या डर गई? डर क्यों गई? आराम से, कोई नहीं कुछ नहीं हुआ। भाई को कुछ नहीं हुआ, मैंने बोल दिया इसका लेग गार्ड लग गया। पता क्या, इसका ये टायर लंबा ना, इसने अगली आगे वाली ब्रेक मारी। तूने आगे वाली ब्रेक मार दी। डर क्यों गई? इधर आजा, आजा इधर, आना इधर। वो छुआ तो नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। ऐसे ही सीखेगी। तेरे को मैंने बोला था आगे वाली ब्रेक मत मारना, क्योंकि इसका आगे वाला टायर स्किड करता है।